ये उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले का नज़ारा है, जहां पर देख पा रहे हैं आप रेलवे ट्रैक पूरी तरह से लटका हुआ है, टंगा हुआ है हवा में। आपको बता दें रेलवे की अभी जल्द ही न्यू निर्मित पुलिया यहां पर बनी थी, जो शारदा नदी है। इस नदी पर जो है एक छोटा सा पुलिया बना था और ये पुलिया पूरी तरह से बह चुका है और बह जाने के बाद देख पा रहे हैं किस तरह से जो रेलवे का ट्रैक है पूरी तरह से जो है हवा में टंगा हुआ है। हालांकि अभी इस पर जो है ट्रेनों का आवागमन पूरी तरह से ठप है। लगातार बारिश और बाढ़ की प्रकोप की वजह से इस तरह से घटनाएं घटित हो रही हैं। कहीं पर पुल टूट रहे हैं तो कहीं पर रेलवे ट्रैक।